इस बूढ़ी अम्मा के पास दुनिया में कोई नहीं था। उम्र ने शरीर तोड़ दिया था और भूख रोज दर्द बनकर आती थी। उसी अंधेरी झोपड़ी में एक नन्हा पिल्ला भी रहता था, जिसके पास न पैसे थे न बोलने की ताकत, लेकिन उसके पास दिल था। वो रोज कूड़े से थोड़ा सा खाना ढूंढता, कटोरे में भरता और कांपते हाथों से अम्मा को खिलाता। अम्मा की हर मुस्कान में पिल्ले को अपनी पूरी दुनिया दिखती थी। कभी कभी रिश्ते खून से नहीं, करुणा से बनते हैं।